हेलो दोस्तों, रिफिक्स पीसीबी रिपेयर में आपका फिर से स्वागत करते हैं। आज अपने पास एक पीसीबी आई है हिताची की। इसके अंदर आ रखा है कम्युनिकेशन का एरर। तो हिताची में जो कम्युनिकेशन एरर आ रखा है, इस समय जो हम पहले कर चुके हैं कम्युनिकेशन, उसमें कई सारे ऑप्शन आपने देखे थे कि ऑप्टो कपलर वाला भी था, लेकिन आज इस वाले हिताची पीसीबी के अंदर बिना ऑप्टो कपलर वाली पीसीबी है, यानी कि इसका जो कम्युनिकेशन होता है वो बिना ऑप्टो कपलर के होता है। तो कैसे इसके अंदर कम्युनिकेशन का एरर आ रहा है, कैसे आपको पता करना है, तो वो आपको इस वीडियो में समझाते हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं, अपने पास एक इंडोर की पीसीबी रखी है हिताची की। ये अपनी आउटडोर की पीसीबी रखी है, ये अपन ने कंप्रेसर लगा रखा है। हिताची के अंदर मोटर लगा सकते हैं आप यहाँ पे लो मीडियम हाई की, तो उसका फीडबैक नहीं आता था। आप नहीं भी लगाएंगे तब भी इसका कोई एरर कोड नहीं आता। तो अपन ने ये इंडोर की पीसीबी लगा दी, यहाँ पर भी लगा दी है। तो इसमें अपन देखते हैं कि एरर कोड क्या आता है। तो हम पीसीबी चेक करते हैं चालू करके। तो यहाँ हम जैसे पीसीबी चालू करते हैं, चालू करने के बाद यहाँ पे इसकी येलो बत्ती जगी है, तो इसको हम यहाँ से इसको ऑन कर लेते हैं। पहले जैसे इसको हम ऑन करते हैं तो यहाँ पे इसकी जो बत्ती हरी वाली वो ब्लिंकिंग करना स्टार्ट कर देगी। देखते हैं कितनी ब्लिंक करती है। क्योंकि हिताची के अंदर जो एरर कोड आएगा जो आपकी बत्ती में इंडोर में आएगा, और यहाँ पे भी इसकी जो है आउटडोर की जो बत्ती यहाँ भी इसका एरर कोड आता है। तो जब भी इसमें कोई एरर कोड आता है तो आपको गिनती करनी है कितनी बार इसके अंदर लाल बत्ती ब्लिंक कर रही है, तो कितनी वाली आपका इंडोर की हरी बत्ती ब्लिंक कर रही है। तो जैसे देख सकते हैं इसमें 3 टाइम ब्लिंक कर रही है हरी वाली, जैसे 1 2 3। और आउटडोर की अगर देखेंगे ध्यान से तो अभी बंद हो चुकी है 1 2। अब यहाँ से गिनती करेंगे कितने ब्लिंक कर रही है। स्टार्टिंग से करते हैं तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो आउटडोर की जो पीसीबी की जो लाइट ब्लिंक कर रही है वो नो टाइम कर रही है। तो नो ब्लिंकिंग करने का मतलब ये है, इसका एरर कोड है ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे नो टाइम ब्लिंकिंग का लिखा हुआ है, कम्युनिकेशन का एरर आ रखा है। तो यानी हिताची की पीसीबी प्लेट है, पीछे लगी होती है, यहाँ पे इसका एरर कोड लिखा होता है कि नो टाइम ब्लिंकिंग में आया, 7 टाइम ब्लिंकिंग में आया, 6 टाइम ब्लिंकिंग में आया। तो अभी जो अपने पास सेट आया हुआ है वो नो टाइम ब्लिंकिंग में आया हुआ है, यानी कम्युनिकेशन सेक्शन का फॉल्ट है। तो जब भी अपने पास कम्युनिकेशन सेक्शन का फॉल्ट आता है तो सबसे पहला काम हमारा ये होता है कि हमें चेक करना होता है प्रॉब्लम किसकी है, आउटडोर की है कि इंडोर की है। तो पहले हम चेक करते हैं इसका आउटडोर। तो आउटडोर चेक करने के लिए हम पहले पावर उठा लेते हैं। बंद करने के बाद इसका हम यहाँ दोनों कनेक्शन बाहर निकाल लेते हैं। ये इंडोर की पीसी अलग कर लिया। ये अपने हाथ में फिलहाल आउटडोर की पीसी भी है, तो आपको मैं सब दिखाता हूँ कि इसके अंदर कम्युनिकेशन सेक्शन चलता कैसे है। तो ये कम्युनिकेशन सेक्शन का एक डायग्राम आपको समझाता हूँ थोड़ा सा आपको। ये इसका एस वाला वायर है, यानी कम्युनिकेशन का जो वायर है ये वाला है। इसमें एक छोटा सा ट्रांसफार्मर लगा जाता है, मिनी ट्रांसफार्मर। ये लगा हुआ ट्रांसफार्मर, इसके थ्रू इसका कम्युनिकेशन इंडोर टू आउटडोर चलता है। इसको ऑन करने के लिए जो इसकी आईसी लग के आती है वो सब इस वाली आईसी के नीचे लगा होता है, यानी जो प्लेट है मेन आईसी, इसके नीचे इसकी कंप्यूटर लगी हुई है, ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं जो इसको ऑन करते हैं। तो जैसा कि ये देखिए हमने डायग्राम बना रखा है इसका आउटडोर पीसीबी का कि कितनी वोल्ट यहाँ आपका आएगा। ये इसका एस वाला वायर है, रेजिस्टेंस के थ्रू एक कैपिंग थ्रू इस ट्रांसफार्मर जाता है। ये इसका प्राइमरी सेक्शन होता है, जब इंडोर से सप्लाई आएगी तो ये इसका सेकेंडरी बन जाता है। तो यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगा रखे होते हैं दो, एक इसका लगा होता है कंप्यूटर आईसी। तो ये सब कुछ जो है आपको इस वाली आईसी के नीचे मिलता है। तो हम जो क्लास में करवाते हैं वो डायग्राम के थ्रू करवाते हैं कि कहाँ कितनी कितनी वोल्टेज आएगी, सब पे चेक करना। तो ये सब प्रैक्टिकल चलता है। तो अभी फिलहाल हम चेक करते हैं कि यहाँ यानी अपना एस और न्यूट्रल पे मिली वोल्ट बन रहा है कि नहीं बन रहा। अगर यहाँ मेरा मिली वोल्ट बन रहा है और ये अप डाउन होता है तो इसका मतलब ये है कि जब मेरा ये आउटडोर है ये मेरा बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है। अगर यहाँ मेरा मिली वोल्ट नहीं बनेगा तो हो सकता है मेरा ये आउटडोर में पीसी में प्रॉब्लम होगी। तो इसको हम चेक करते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो इसको चेक करने के लिए वही सिंपल सा पहले हम पावर दे देंगे। तो ये फेस और न्यूट्रल की जो हमने वायर है इसमें लगा दी है। इसको चेक करने के लिए आपको पहले मल्टीमीटर जो है मिली वोल्ट पे सेट करना पड़ेगा, क्योंकि इसका जो कम्युनिकेशन होता है वो मिली वोल्ट का होता है। इसके बाद जो इसकी ब्लैक वाली प्रोब है ये इसकी न्यूट्रल की है। तो यहाँ आप कौन सी वायर लगा सकते हैं, रेड ब्लैक। और जैसे इसके हम सिग्नल वाली वायर पे लगाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ मिली वोल्ट के आसपास शो कर रहा है।
इसको एक बार पलटी करके दे देते हैं वायर। ये देखिए यहाँ पे इसका कॉम्बिनेशन चल रहा है, यानी कि इसमें आउटडोर जो है कॉम्बिनेशन दे रहा है, यानी इसमें वोल्टेज आ रही है और जा रही है। तो इसका मतलब ये होता है कि जब ना आउटडोर पीसीबी है ये इसका ओके कंडीशन में है, क्योंकि इसका जो मिली वोल्ट है वो अप डाउन हो रहा है। तो हमें जो चेक करना है, अब इंडोर चेक करना है, यानी अपना जो आउटडोर जो पीसीबी है बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है। तो इसको हटा लेते हैं, इंडोर वाली चेक करते हैं। तो इसको चेक करने के लिए इंडोर पीसीबी को वापसी यूज करते हैं। तो जैसा भी आपने देखा था आउटडोर पीसीबी का वो डायग्राम, तो वैसा ही डायग्राम अपना इंडोर पीसीबी के अंदर भी होता है। जैसा कि इसमें आप देख सकते हैं, ये इसका डायग्राम है। इसके अंदर भी जो ट्रांजिस्टर का यूज करके, एक कंप्यूटर आईसी का यूज करके इसका कॉम्बिनेशन दिया जाता है। तो ये इसकी कंप्यूटर आईसी की जो वोल्टेज है वो यहाँ मैंने मेंशन कर रखी, कहाँ कितनी कितनी वोल्टेज बनेगी। तो चेक करते हैं कि ये अपना कंप्यूटर आईसी पे प्रॉपर वोल्टेज बन रहा है कि नहीं बन रहा, क्योंकि आउटडोर पीसीबी और बिल्कुल सही है। तो चेक करते हैं अब इंडोर पीसीबी की कंप्यूटर आईसी। तो उसको चेक करने के लिए वापसी हम इसके अंदर फेस लगा देंगे। जैसे कि आपको दिखाया तो थोड़ा सा, जैसा आउटडोर पीसीबी के अंदर कम्युनिकेशन सेक्शन था, इसके अंदर भी सेम वैसा ही सेक्शन है। जो इसकी वाइट वाली वायर है ये इसकी कम्युनिकेशन की वायर है। ये इसका ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, यानी जब रिसीव ट्रांसफर चलता है तो ट्रांसफार्मर ऑन होता है। जब ये ऑन होता है तो यहाँ एक लगी होती है कंपैरेटर आईसी। ये जब कंप्यूटर आईसी काम करती है तो इन दो ट्रांच के थ्रू एमसीयू आईसी को ट्रांसफर करती है, जिससे ये अपना वोल्टेज पास करता है। तो अपन को यहाँ पे इसको चेक करना पड़ेगा कि वोल्टेज कि इस पर कितना कितना वोल्टेज शो कर रहा है। फिर उसके बाद चेक करेंगे कंपोनेंट, फिर देखते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे कहाँ नहीं है। लो सर, इसको ऑन करना। जैसे ही इसको ऑन कर देंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं 32 की ऑन हो चुकी है। तो वोल्टेज चेक करने के लिए पहले हम इसको लग देंगे डीसी वोल्टेज पे। तो आपको सीधा इसकी जो कंप्यूटर आईसी होती है यहाँ आपको वोल्टेज चेक करनी है। यहाँ वोल्टेज चेक करने के लिए पहले आपको एक ब्लैक वाली वायर जो है ग्राउंड पे लगा लेंगे। तो मैं इसकी ब्लैक वाली वायर ग्राउंड पे लगा लेता हूँ पहले। तो कंप्यूटर आईसी की पिन नंबर 4 जो होती है वो ग्राउंड होती है। तो 4 नंबर मैंने ये ब्लैक वाली प्रोब लगा दी है। पहले इसकी हम चेक करेंगे वीसीसी वोल्टेज। वीसीसी जो वोल्टेज आती है इसकी पिन नंबर 8 पे आती है। तो यहाँ अगर मैं वोल्टेज चेक करूँ तो यहाँ मेरे को 5 वोल्ट इसकी प्रॉपर मिल रही है, यानी इसको जो वीसीसी वोल्टेज चाहिए वो बिल्कुल सही है। आप इसकी पिन नंबर 1 पे चेक करेंगे तो पिन नंबर 1 पे नो वोल्ट, मतलब इस पर कोई वोल्टेज शो नहीं करना चाहिए। अगर शो करे तो मिली वोल्ट पे शो करना चाहिए। अभी फिलहाल मिली वोल्ट पे शो कर रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे, अभी ऑन करके चेक करेंगे कि इस पे वोल्टेज कितना बन रहा है। और इसके बाकी सेक्शन चेक करें पिन नंबर 4 पे, तो अपना ग्राउंड है। 5 पे भी देखो वोल्टेज बन रही है, इसकी पिन नंबर 7 पे वोल्टेज सही है। तो यानी इसका पिन नंबर 8 पे वोल्टेज बिल्कुल परफेक्ट बन रहा है। पिन नंबर 1 पे भी वोल्टेज का सही है। तो इसको हम चेक करते हैं ऑन करके। तब ये देख सकते हो ऑन हो चुका है। अब चेक करते हैं यहाँ वोल्टेज कितनी कितनी मेंशन हो रखी है। तो वापसी इसको हम लगाते हैं ग्राउंड, फिर चेक करते हैं कंप्यूटर पे दोबारा से। देख सकते हैं जब अपन ने इसको ऑन करा तो यहाँ पे वोल्टेज जो है ज़्यादा हो चुकी है। अगर यहाँ पे वोल्टेज ज़्यादा हो चुकी है तो इसका मतलब ये है कि जो टीएक्स है वो प्रॉपर काम नहीं कर रहा, क्योंकि ये ट्रांसफार्मर ये जब ना कपल है तभी ऑन हो पाएगा जब इसका टीएक्स प्रॉपर काम करता है। जब अपना इसका इसी नॉर्मल था तो यहाँ पे वोल्टेज नहीं थी, और जैसे इसको मैंने ऑन करा तो यहाँ पे वोल्टेज हो चुकी है 2। अगर यहाँ 0 वोल्ट रहेगा तभी ये अपना कंप्यूटर जो है प्रॉपर वोल्टेज आउट करता है। तो इसकी वोल्टेज जो बनती है वो बनती है इन रेजिस्टेंस के थ्रू, जो उसके पास रेजिस्टेंस लगे हुए हैं। तो आपको सारे रेजिस्टेंस चेक कर लेने हैं। इसमें 2 ट्रांस लगा रखे हैं, तो ये टीएक्स के यूज़ किए जाते हैं। ये मेन होता है इसका ऊपर वाला, और इसको डिस्चार्ज करने के लिए ये वाला ट्रांसफर यूज़ किया जाता है। तो ये दोनों में से भी कोई ख़राब हो जाएगा तब भी यहाँ वोल्टेज जो है प्रॉपर नहीं बनती। तो इन ट्रांसफर चेक करने के लिए आपको पहले सप्लाई बंद कर देनी है। बंद करने के बाद ये अपने जो ट्रांसफर होते हैं ये एनपीएन होते हैं, यानी कि नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव। तो जब भी आप इनको चेक करेंगे तो यहाँ आपको लगाना है रेड वाला वायर। मल्टीमीटर को डायोड रेंज पर सेट कर लेंगे, और जैसे इसके बेस पे लगाएंगे वायर तो इसके एमीटर पे लगाएंगे। तो यहाँ आप देखेंगे वैल्यू जो है इसकी ज़्यादा ही आ रही है।
यहाँ 600 और 650 के आसपास वैल्यू आनी चाहिए। इसके लगाया ऊपर कलेक्टर पर, यहाँ भी देखेंगे तो 2700 के आसपास आ रही है। तो जो वैल्यू है वो आनी चाहिए 600 650 के आसपास। तो ऊपर वाला ही चेक कर लेते हैं कहीं ऊपर वाला खराब तो नहीं है। तो सेम टेस्टिंग मैंने इसके भी रखी है बेस पे। यहाँ देखेंगे 600 आ रही है इसका कलेक्टर, यानी बेस टू कलेक्टर पे 600 है। अब चेक करते हैं बेस टू एमीटर। तो बेस टू एमीटर देखेंगे तो यहाँ पे भी 600 के आसपास है, यानी ऊपर वाला ट्रांजिस्टर बिल्कुल सही है। नीचे वाला जो ट्रांजिस्टर ये खराब है, जिसकी वजह से वैल्यू जो है इसकी एक्स्ट्रा आ रही है। फिर से मैं दिखा देता हूँ। बेस टू एमीटर यहाँ पे आपका 1300 आ रही है। बेस टू कलेक्टर चेक करें तो यहाँ पे आपका 2700 के आसपास आ रहा है। तो ये जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है इसको हम रिप्लेस करते हैं, दूसरा ट्रांजिस्टर लगा के देखते हैं जो कि अपना होगा एनपीएन वाला। तो इसको निकालने के लिए पेस्ट लगा लेते हैं। तो ये जो अपना खराब वाला ट्रांजिस्टर यहाँ देख सकते हैं, टूटा हुआ भी है, थोड़ा सा इसका ब्रेक हो रखा है, इसकी वजह से शायद हो सकता है काम ना कर रहा है, टूटा हुआ है देखिए। तो इसको दूसरा लगाने के लिए पहले इसको अच्छे से सफाई कर लेते हैं। इसकी जो पिन है एक्स्ट्रा वो यहीं पे चिपकी हुई है इसके, यानी जल गया था, इस वजह से ये ट्रांजिस्टर काम नहीं कर रहा। तो यहाँ हम जो लगाएंगे दूसरा ट्रांजिस्टर लगा देंगे एनपीएन वाला, क्योंकि यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ था वो अपना एनपीएन ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। तो इसको जब भी आप लगाएंगे तो किसी भी बोर्ड में से एनपीएन ट्रांजिस्टर निकाल के आप लगा सकते हैं। तो अभी फिलहाल अपने पास दूसरा ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, थोड़ा साइज में बड़ा है, लेकिन ये भी अपना एनपीएन है। तो इसको हम आयरन के थ्रू से इसको लगा लेते हैं आराम से। ट्रांजिस्टर मैंने जल लगा चुका हूँ, तो इसको थोड़ा सा साफ कर लेते हैं थिनर से। फिर इसको पावर देके चेक करेंगे कि अपना जो कपलर है वहाँ पे कितनी वोल्टेज मेंशन हो रखी है। कर दो। तो इसको हमने ऑन कर दिया है। ऑन करने के बाद इसको हम वापसी ऑन करते हैं पीसीबी को। ये ऑन हो चुकी है। चेक करते हैं वापसी वोल्टेज की पिन नंबर 1 पे कितनी वोल्टेज यहाँ पे शो हो रही है। तो सेम अपन ने पिन नंबर 4 पे ग्राउंड लगा दिया है। तो यहाँ पे हम जैसे देखेंगे तो यहाँ पे अपना डीसी वोल्ट पे सेट करें तो अभी अपना 2 वोल्ट है। अभी भी इसका सही नहीं हुआ, क्योंकि अभी 3 टाइम मिलेंगे। तो दूसरा ट्रांजिस्टर लगा के देखते हैं इसके ऊपर। तो जैसे अपन ने इसका ट्रांजिस्टर चेंज कर चुके हैं, तो चेक करते हैं कि अपना जो कपलर है वहाँ पे कितनी वोल्टेज शो कर रहा है। तो इसको हमने पिन नंबर 4 पे ग्राउंड लगा दिया। तो पिन नंबर 1 पे अगर मैं चेक करूँ तो यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ मिली वोल्ट वोल्टेज आ रही है, मतलब कपलर जो है इसका ऑन हो चुका है। पिन नंबर 5 पे चेक कर लेते हैं कितनी वोल्टेज है। यहाँ 2.7 है। 6 पे चेक कर लेते हैं, यहाँ भी आपका मिली वोल्ट है, क्योंकि पिन नंबर 1 जो है इस पर जाकर टच होती है। पिन नंबर 7 पे चेक करेंगे तो 5 वोल्ट है। पिन नंबर 8 पे चेक करेंगे तो 5 वोल्ट है। यानी जो अपना इसका जो सेक्शन है कंप्यूटर आईसी का, ये काम कर रहा है। तो अब इसके जो है इंडोर टू आउटडोर दोनों पीसीबी लगा के वायरिंग करके कंप्यूटर लगा के फिर इसको चेक करते हैं कि इसका कॉम्बिनेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो यहाँ हमने इसका सेट लगा चुके हैं, इंडोर और आउटडोर में कनेक्शन कर चुके हैं। इसको हम चालू करते हैं। तो चालू करने के बाद चेक करते हैं यहाँ पे कम्युनिकेशन का जो सेक्शन है, यानी जैसे हम नॉर्मली चेक करते हैं। एक बार हम लगाते हैं इसके न्यूट्रल पे, एक लगाते हैं इसे कम्युनिकेशन पे। तो देखते हैं यहाँ पे इसका जो, अब यहाँ आप देख सकते हैं मिली वोल्ट जो है मीटर में अप डाउन हो रही है। अगर आपको उसको चेक करना है डीएसओ मशीन से, तो वो भी हम चेक कर लेते हैं डीएसओ मशीन से। तो डीएसओ मशीन से चेक करने के लिए एक बार आप पहले न्यूट्रल लगा देंगे। ये मैंने वायर ऑलरेडी यहाँ न्यूट्रल लगा रखी है।
और जो अपना है इसका एस वाला वो यहाँ लगा देंगे। जैसे ही आप लगाएंगे यहाँ आप देखेंगे इसके वो अपना DSO में, तो यहाँ उसका जो कम्युनिकेशन सेक्शन चल रहा है इसका, यानी जो वायरिंग है ये चल रहा है। अब यहाँ आप देख सकते हैं कंप्रेसर भी सब रनिंग कर चुका है, यानी जो आप देखेंगे इसका प्रेशर काम कर रहा है यानी चल रहा है। और यहाँ पर देखेंगे तो इसका कोई एरर कोड भी नहीं आ रहा डिस्प्ले पे भी। तो यानी कि जो इसका कम्युनिकेशन सेक्शन के अंदर जो प्रॉब्लम थी एक ट्रांजिस्टर की वजह से इसका जो कम्युनिकेशन वो काम नहीं कर रहा था। ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोर्स सीखना है तो नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल करके अपनी सीट बुक करवा सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड।